आजकल मौसम में बहुत बदलाव है, एक साथ परिवर्तन हुआ है। दूसरी बात कि अब तुम शाम के समय मार्केट जाएंगे तो भयंकर धूल उड़ती दिखती है, धूल। तो इस समय दमा, अस्थमा, एलर्जी, सर्दी, जुकाम, खांसी बहुत प्रकोप रहता है। एक तो अभी रजाइयाँ निकलती हैं तो वो ज्यादा रखी है क्या, उसके कवर धुले हैं क्या, इन चीजों का ध्यान। उसे एलर्जी रहती है, कई बार उसमें स्मेल वगैरह आएगी तुरंत। घर पे अपन काढ़ा बना सकते हैं, सर्दी जुकाम खांसी वगैरह है तो एक काढ़ा तो ऐसे बन सकता है कि थोड़ा सा कच्ची हल्दी हो तो ज्यादा ठीक है, कच्ची हल्दी नहीं हो तो अपने घर में जो उपलब्ध है वो हल्दी पानी डालो, उसमें 2 गिलास थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा अदरक, 4-5 तुलसी के पत्ते, 2-3 काली मिर्च और हल्का सा सेंधा या काला नमक, वैसा नमक मत डालना, और उसको इतना उबालो कि आधा रह जाए। अमरूद के पत्ते डाल सकते हैं तो गले के दर्द वगैरह में भी आराम मिलेगा। तो 2 बार में उसको पी जाए। एक तो ये होता है, और बहुत ज्यादा दर्द है वो है तो गिलोय भी ले सकते हो, उसमें उसी में ऐड कर सकते हैं। तो फिर तुलसी, गिलोय, अदरक सब पे काम करते हैं, जुकाम खांसी बुखार। हल्दी, गिलोय, अदरक, तुलसी के पत्ते, 2-3 काली मिर्च, 1 लौंग, इतना 2 गिलास पानी लो, उबालो, 1 गिलास बचे तो उसको कम से कम 3 बार में पीना। एक साथ पिएंगे तो वो गर्मी करता है, उसमें लौंग मिली होती है। कम पीना, ज्यादा नहीं पीना। एक और अद्भुत प्रयोग है, 1 या 2 चम्मच अदरक का रस, उसमें इतना ही शहद मिला करके और थोड़ा गुनगुना करके और उसको पी जाए।